जब ज़मीन अपने सख्त बोझाल से बड़ी शिद्दत के साथ थरथराई जाएगी और ज़मीन अपने सब बोझ निकाल बाहर फेंकेगी और इंसान हैरान और शशदर होकर कहेगा, इसे क्या हो गया है। इस दिन वो अपने हालात खुद जाहिर कर देगी, इसलिए कि आपके रब ने इसके लिए तेज अशारों की जुबान को मुसख्खर फरमा दिया होगा। इस दिन लोग मुख्तलिफ ग्रोह बनकर जुदा जुदा हालतों के साथ निकलेंगे ताकि इन्हें इनके आमाल दिखाए जाए। तो जिसने जर्रा भर नेकी की होगी वो इसे देख लेगा और जिसने जर्रा भर बुराई की होगी वो इसे भी देख लेगा।